अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज आपको खूबसूरत बैल दिखा रहे हैं। माशाअल्लाह, ये गाय की ब्रीडिंग के लिए इन्होंने पाला हुआ है। माशाअल्लाह, बहुत ही खूबसूरत बैल है। ये देखें, बैल को दिखा रहे हैं आपको। बैल ये देखें, माशाअल्लाह। बैल अच्छा लगे तो कमेंट कर ज़रूर बताएं। हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। माशाअल्लाह, बैल देखें, बहुत खूबसूरत बैल है। इन्होंने गाय की ब्रीडिंग के लिए रखा हुआ है। इसकी लंबाई चेक करें, माशाअल्लाह। रंग देखें इसका कितना खूबसूरत लगता है। बहुत बड़ा बैल है। अभी तो ये उम्र में कम है, तकरीबन दो साल का होगा अभी। माशाअल्लाह, ये देखें, माशाअल्लाह, बहुत ही खूबसूरत बैल है। वीडियो अगर हमारी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें। ये देखें बैल को, माशाअल्लाह, बहुत खूबसूरत बैल है। इस तरफ से देखें, माशाअल्लाह। ये फरीजन का बैल है। माशाअल्लाह, बहुत ही खूबसूरत बैल है। कौन देखें इसके, माशाअल्लाह। और प्रिंट चेक करें, माशाअल्लाह, बहुत ही आला। नल्ला चेक करें इसका, माशाअल्लाह। सर देखें, बहुत ही खूबसूरत बैल है। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलें।